यहाँ पे देखो मेरे पास पहले कोई गन नहीं थी, पिस्टल से मैंने एनिमीज को थोड़ा बहुत डैमेज दे रखा था। अभी टीममेट से मैंने AKM लिया, उसने मुझे 28 एमो दिया है और तीनों के तीनों नॉक हो चुके हैं। 28 एमो है, 4 बंदे हैं। 10 एमो में एक बंदा गया, 18 बुलेट बची है। दूसरे को भी नॉक दे दिया, 11 बुलेट्स और तीसरा भी गया, लास्ट 3 है वो। और यार सच में किसी को भी बिलीव नहीं हो रहा था जब मैंने बताया था 28 बुलेट में 1v4। असंभव, असंभव, असंभव। पसंद आओ तो लाइक जरूर करना।